हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जेके और मैं भी आपकी तरह हीरो बाइक ओनर हूं। और आज के इस टॉपिक में मैं बात करूंगा आप क्या आपकी हीरो एक्सट्रीम 125 आर में फ्रंट व्हील और ब्रेक से आवाज़ आती है। अगर आती है तो प्लीज़ वीडियो पूरा देखें, मैं इसके बारे में विस्तार से बात करूंगा। मेरे पास हीरो एक्सट्रीम का 2024 मॉडल है जो पहले स्लॉट में आया था, और जिनके भी पास ये 2024 का पहले स्लॉट का मॉडल है यानी 2025 से पहले का, उनकी बाइक में, सभी की बाइक में ये प्रॉब्लम आ रही है। हालांकि 2024 के बाद 25 में जो मॉडल आया उसमें बहुत सारी कमियां, बहुत सारी शॉर्ट कमिंग्स जो थी वो कंपनी ने सॉर्ट आउट करने की कोशिश करी हैं और करी भी हैं। बट जो 2024 में ले चुके हैं उनके साथ ये दिक्कत आ रही है। अब अगर प्रॉब्लम आ रही है तो इसको सॉल्व कैसे करें या इसका क्या सॉल्यूशन, क्या रीज़न है, ये तो हम एक एक करके बात करेंगे अगले वीडियोस में। बट आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि जो ब्रेक पैड से, फ्रंट व्हील से, ब्रेक पैड से जो आवाज़ आती है चूं चूं करके, उस आवाज़ को कैसे ख़त्म करें और वो उसका रीज़न क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये नॉइज़ केवल गाड़ी चलाने से नहीं आता है। ये कई बार गाड़ी आप जब पार्क रहती है और थोड़ा सा आगे पीछे करते धड़काते हो तब भी ये नॉइज़ आता है। अब प्रॉब्लम क्या थी इसके बारे में बात करते हैं। तो जो ये हीरो एक्सट्रीम 125 आर का फ्रंट व्हील है, बहुत सारे लोग थोड़ा रफ चलाते हैं इसको, गड्ढों में भी और ऑफ रोडिंग वगैरह भी कर लेते हैं। तो कुछ लोगों की गाड़ी में ही ये इशू आ रहा है कि जब ये चलाते तो व्हील का अलाइनमेंट तो ख़राब नहीं होता, बट वहाँ पे एक छोटा सा हल्का सा गैप है जिसकी वजह से जो डस्ट या हल्के से जो पार्टिकल्स होते हैं उसकी वजह से वहाँ पे थोड़ा सा हार्डनेस आ जाती है। वो हार्डनेस की वजह से होता ये है कि जब आप व्हील जब वो घूमता है ना, जब व्हील जब घूमता है तो उस दौरान ना वो थोड़ा सा उसके अंदर बहुत हार्ड हो जाता है और चलते वक्त गाड़ी को भी बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ रहा है। क्योंकि जनरली मैंने खड़ा करके देखा है, और खड़ा करने के बाद जो आगे का पहिया मैंने उसको घुमाया व्हील को, उसको घुमाने के दौरान मैंने देखा कि काफ़ी हार्ड घूमता है वो, और उस दौरान हार्ड घूमने के दौरान भी आवाज़ आई है चू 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 करके। ये चीज़ मैंने नोटिस करी है। शोरूम वाले को पहले बताया था तो उसने कुछ नोटिस ही नहीं कर पाया कि भाई प्रॉब्लम क्या है। तो वो बोला कि कभी फुर्सत से लाना, आप जो सर्विस के टाइम पे लाना, उसको देखेंगे, अच्छे से देखेंगे और उसका सॉल्यूशन करेंगे आपका। तो मैंने कहा यार सर्विस में तो टाइम है, ऐसे थोड़ा ना हो पाएगा। तो बोलता है भाई अब मुझे बार बार इशू आ रहा था, बहुत आवाज़ आ रही थी, आपको वीडियो भी डाल दूँगा मैं इसमें, तो कि बार बार मैं रिकॉर्ड भी कर रहा था कि आवाज़ बहुत आ रही है, नॉइज़। तो फिर मुझसे रहा नहीं गया, फिर मैंने यार एक बार गया, एक बंदा है जो सर्विस करता है, उसका असिस्टेंट टाइप के होते हैं जो पूरी सर्विस तो नहीं करते लेकिन उनके साथ में लगे रहते हैं। तो वो बंदा जो चुपके से मेरे पास आता है, क्योंकि मैं बार बार बोल रहा था, वो आता है, वो आके बोलता है भैया मेरे दोस्त के पास भी ये एक्सट्रीम है, मैं भले यहाँ काम करता हूँ बट ये उसमें भी यही प्रॉब्लम आ रही थी, मैंने एक छोटा सा काम करा था, आप चाहो तो अभी ला के खड़ी कर दो बाहर, मैं चुपके से आके आपकी जो है ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दूँगा। मैंने कहा अच्छी बात है भाई, कर दे यार। तो वो बोला कि थोड़ी देर से आ जाओ आप और किनारे पे उस तरफ खड़ी कर देना, है ना। और मैं जो है इसको, मैं अब खड़ी करने के बाद अब जो व्हील ऊपर वाला थोड़ा सा बाहर वाला फर्स्ट व्हील जो है आप उसको थोड़ा सा आप अपने हाथों से घुमाना, और मैं उसमें जो है स्प्रे डाल दूँगा। और वो जो उनका लिब्रिकेंट टाइप का स्प्रे होता है वो उनके पास रहता है, तो वो लाया हुआ अंदर से, और उसने बोला कि इसका आगे को घुमाओ। मैंने उसको आगे को घुमाया, उसने उसमें स्प्रे डाला, बहुत अंदर तक डाला। उसने कैलीपर में या उसके जो अपना ब्रेक पैड है कैलीपर के आसपास, ये यहाँ पे कहीं नहीं डाला, बस वो व्हील के जो गैप में जहाँ से अपना वो आर्म लगा रहता है, जहाँ से अपन वो व्हील का मेन आर्म होता है ना, वहाँ उस गैप में डाला। वो डालते डालते उसके बाद उसने फिर सेकेंड राउंड में ये बोला कि आप एक काम करो, अब इसको रिवर्स घुमाओ। मैंने इसको रिवर्स घुमाया, फिर उसने दोनों तरफ से ये डाला। दोनों तरफ से डालने के बाद उसने जब उसके थोड़ी देर बाद उसने बोला कि आप अब इसको गाड़ी को खड़ा करो और आप थोड़ा सा धड़काओ, अगर आवाज़ आती है तो बताना, नहीं आती तो फिर एक बार ग्राउंड लेके आओ, आप चला के देखो। तो मैंने चला के देखा बहुत दूर तक, बीच बीच में थोड़ा स्लो करके देखा, आवाज़ सुनने की कोशिश करी, मगर आवाज़ दोबारा फिर नहीं आई। तो ये कुछ इस तरह से सॉल्व हो गया। तो मैं चाहता हूँ कि अगर और किसी की गाड़ी में भी अगर ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो सॉल्व कर सकता है। और
उसके लिए ज़्यादा नहीं, कुछ अमेज़ॉन में भी ये लिक्विड मिलता है, फ्लूइड टाइप का, जो एक जैसे कि बाइक चैन के लिए लिक्विड आता है, वो उस टाइप का एक लिक्विड है ये। इसको आप डाल लोगे तो काफ़ी हद तक ये आवाज़ आना बंद हो जाएगी। मे भी उस पहिए के पास में वहाँ थोड़ी सी हल्की फुल्की गैपिंग है, पता नहीं उससे उसकी वजह से हो रहा है, जिससे भी हो रहा, बट ये सॉल्यूशन आपका निकल सकता है इससे। अगर आपने अंत तक वीडियो देखा है तो धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।